इधर। यहाँ से किधर? इधर अंकल जी कह रहे हैं सब स्टंट कर रहे थे, एकदम छूतियापा भाई। भूसा आया भूसा। लोग गए हैं कुशीनगर, हम लोग गए हैं रिटर्न घर, क्योंकि हम लोग को जाना होती कहीं लंबा राइड नहीं मारे हम लोग। क्योंकि गाइस मुझे थोड़ा सा अजीब अनकम्फर्टेबल ये मतलब कि राइडिंग जैकेट अभी नहीं लिए हैं, तो थोड़ा सा स्पीड अप हो जाएगा तो सही नहीं है ना, इसलिए अगली बार राइडिंग जैकेट आ जाए उसके बाद राइड मारेंगे हर संडे।
एंड गाइस जल्दी मीटअप होने वाला है गोरखपुर में। ये जल्दी आपको पता चल जाएगा, अपडेट दे दिया जाएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।